न्यू टर्बो चार्जर कस्टमर ने हमें मार्केट से ला के दे दिया है और इसकी कंडीशन आप चेक कर सकते हैं। ये ब्रांड न्यू पार्ट नहीं है, ये आफ्टर मार्केट पार्ट है जो कि मार्केट से यूज़ पार्ट मिलते हैं जिनको काबली करके लोग सेल करते हैं। तो ये होंडा का जेन्युइन टर्बो चार्जर है, सिविक आरएस टर्बो का, और इसकी कंडीशन देखने में तो ऑल गुड है, लेकिन ये गाड़ी के अंदर जब फिट होगा तो ही पता चलेगा कि गाड़ी की परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सो ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक मेरा होने वाला जी होंडा सिविक आर एस टर्बो 2021 मॉडल गाड़ी के ऊपर, और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं। जैसा कि लास्ट व्लॉग के अंदर हमने आपको बताया था, गाड़ी मेरे पास आई थी जर्क और मिसिंग की प्रॉब्लम को लेके, जो कि हमने डायग्नोस किया तो पता चला कि गाड़ी का जो टर्बो चार्जर है वो डैमेज हो चुका है, वो चेंज करना पड़ेगा। तो आज के वीडियो के अंदर कस्टमर ने हमें टर्बो चार्जर आफ्टर मार्केट से ला के दे दिया है, वो हम गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करेंगे। कैसे कैसे करेंगे, कौन सा वाला टर्बो लगाएंगे, वो कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के जो व्लॉग इससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर, उसकी कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं वर्कशॉप आते साथ ही आप देख सकते हैं न्यू टर्बो चार्जर हमारे पास आ चुका है। ये वाला जो सोलोनाइड है ये पुराना वाला ही हम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि नए टर्बो चार्जर के साथ ये नहीं आया। कस्टमर ने ये मार्केट से हमें टर्बो चार्जर ला के दिया है जो कि यूज़ पार्ट जिसको काबली पार्ट बोलते हैं, वो टर्बो चार्जर है। ये ब्रांड न्यू टर्बो चार्जर नहीं है। कस्टमर कह रहे थे कि वो काफ़ी कॉस्टली है और उस पर टाइम भी लगेगा, तो मेरे पास इतना टाइम नहीं है। आपको मैं मार्केट से टर्बो चार्जर ला के दूंगा, आप उसको मेरी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दें। तो ये टर्बो चार्जर आप देख सकते हैं, ये होंडा सिविक आर एस टर्बो का जेन्युइन टर्बो चार्जर है जो कि कंपनी गाड़ी के अंदर फैक्ट्री से फिट करके देती है। तो इसकी कंडीशन ऑल गुड है, देखने में तो ठीक लग रहा है, लेकिन ये गाड़ी के अंदर जब फिट होगा तो बाद में पता चलेगा कि इसकी कंडीशन कैसी है और इसकी हेल्थ कैसी है और गाड़ी की परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क है। क्योंकि देखने में तो चीज़ ठीक लग रही है, लेकिन जब गाड़ी के अंदर इंस्टॉल होगी तो ही पता चलेगा कि परफॉर्मेंस ठीक है या दोबारा चेंज करना पड़ सकता है। तो टर्बो चार्जर मैंने आपको दिखा दिया है। अब इसकी जो मेन लाइन है उसको क्लीन करने वाला काम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, इसकी जो मेन ऑयल लाइन है जो कि ब्लॉक से टर्बो चार्जर के अंदर आती है वो बिल्कुल ब्लॉक थी। उसकी कंडीशन मैंने आपको दिखा भी दी थी। कोशिश करेंगे कि जितनी चीज़ों को हम सेट करें ताकि कस्टमर को फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। देखें ये चीज़ें बार बार ओपन नहीं होती हैं, अगर हमने इसको ओपन किया है तो हमारी भी कोशिश होगी कि जितना काम हम बेस्ट से बेस्ट कर सकते हैं वो करें, क्योंकि कस्टमर ने अगर हमें इस चीज़ के पे किए हैं तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से एनालाइज करें, चेक करें और प्रॉपर ओके करके फिर गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करें। तो अभी ये सारा एरिया हमने क्लीन कर लिया है। अभी इसकी जो लाइन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जो ऑयल लाइन है जो कि ब्लॉक से टर्बो चार्जर के अंदर जाती है, उसको भी एक दफ़ा अच्छे से क्लीन कर लेंगे क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन है। अभी आप ये देख भी सकते हैं, ये लाइन टोटल ब्लॉक है। इसको अच्छे तरीके से क्लीनर से भी क्लीन करेंगे, फिर गाड़ी को हल्का सा सर्फ लगा के इसमें से ऑयल भी ड्रेन करेंगे ताकि जितना भी इस लाइन के अंदर मतलब कार्बन है वो सारी हम बाहर निकालें, ताकि ऑयल का फ्लो भी अच्छा हो और टर्बो चार्जर भी दोबारा डैमेज ना हो। टर्बो चार्जर डैमेज होने की ये वजह भी हो सकती है कि टर्बो के अंदर ऑयल नहीं गया है और वो ड्राई चलता रहा है, ड्राई चलने की वजह से वो डैमेज हुआ है। लेकिन हमें तो देखने में ये लगा था कि उसके अंदर जो उसका बोल्ट था फिन को जो टाइट करता है वो ओपन था, ओपन होने की वजह से वो डैमेज हुआ है। अभी इसको स्क्रू के साथ जितनी भी कार्बन है उसको ज़रा रिमूव करते हैं, क्लीनर भी लगाते हैं, फिर हल्का सा गाड़ी को टच करके स्टार्ट भी करेंगे ताकि इस लाइन के अंदर जितनी भी कार्बन है वो सारी बाहर आए, ना कि इंजन के अंदर जाए। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है, कस्टमर ने हालांकि ये चीज़ें हमें नहीं कही, ना हमने कस्टमर को ये चीज़ों का चार्ज किया है, लेकिन हमने जस्ट डायग्नोजिंग की है और कस्टमर को टर्बो चार्ज की लेबर ही लगाई है। और उसके अंदर जितनी भी चीज़ें होंगी वो सब को हम अच्छे तरीके से क्लीन करके ही फिट करेंगे। जैसा कि ये लाइन हो गई है, इसकी जो मेन लाइन थी वो भी हमने क्लीन की है। टर्बो चार्जर का जो इनलेट पाइप था उसको भी क्लीन करेंगे क्योंकि बिफोर कंडीशन आपने देखी थी उसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन थी। तो हमारा टर्बो चार्जर जो है वो अंदर फिट हो चुका है इंजन के साथ, उसकी कंडीशन भी आप देख सकते हैं। अब स्टेप बाय स्टेप जितनी भी इसकी चीज़ें हमने ओपन की थी उन सब को फिट करने वाला काम भी हमने साथ साथ स्टार्ट कर दिया है और मैं आपको साथ साथ दिखाता भी जा रहा हूँ।
ये लाइन आप चेक कर सकते हैं, पहले तो ये टोटल ब्लॉक हो चुकी थी, इसके ऊपर इतनी ज़्यादा कार्बन थी, तो इसको भी हमने बिल्कुल ब्रांड न्यू तरीके से क्लीन कर लिया है और इसकी कंडीशन आपके सामने है। अब इसको भी फिट करते हैं और फिट करने के बाद इसका कैट वगैरह कंप्लीट करते हैं, शील्ड्स वगैरह लगाते हैं, इनलेट पाइप लगाते हैं और गाड़ी को कंप्लीट करने के बाद जब टेस्ट ड्राइव करेंगे तो वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें शेयर कर दूंगा। टर्बो चार्जर की देखने में तो कंडीशन बिल्कुल ऑल गुड लगती है, लेकिन ये चीज़ें ऐसे आपको देखने में ठीक लगती हैं, जब गाड़ी के अंदर फिट होंगी, जब हम गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो ही पता चलेगा कि इनकी परफॉर्मेंस भी ठीक है या नहीं है। क्योंकि पहले टर्बो चार्जर के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि गाड़ी की परफॉर्मेंस बिल्कुल डेड थी। तो फाइनली आप देख सकते हैं फ्यूल लाइन जो थी हमारी, ऑयल लाइन की वो लग चुकी है और बाकी चीज़ें जो थी वो भी हमने फिट कर दी हैं, जिसमें टर्बो चार्जर भी लग गया है, लाइन भी लग गई है अपर लोअर की, और उसके साथ साथ इसका जो कैटालिटिक कन्वर्टर था वो भी फिट हो चुका है। अब इन सारी चीज़ों को कंप्लीट करने के साथ साथ इसकी जो शील्ड थी हीट वाली उनको भी कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट करने के बाद इसका जो इनलेट पाइप है जो हमने इसको ओपन करने के लिए बाहर निकाला था उसको भी फिट करते हैं और सारी चीज़ों को कोशिश करेंगे जितनी भी चीज़ें इसकी ख़राब हैं उनको ठीक करें, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन है उनको अच्छे तरीके से क्लीन भी कर लें, ताकि कस्टमर को किसी भी किस्म की हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। देखें, कस्टमर को नहीं पता कि गाड़ी की क्या कंडीशन है, वो तो हमें पता है, इसलिए हम उसको बेहतर से बेहतर बनाएंगे। ये इसका इनलेट पाइप है, इसकी भी कंडीशन आपके सामने थी बिफोर में, इसके अंदर कितनी कार्बन थी जो कि मैंने पहले भी दिखाई और अभी भी बता देता हूँ। इसको भी क्लीन करेंगे ताकि इसके अंदर भी जितनी कार्बन है उसको हम अच्छे तरीके से रिमूव करें, ताकि गाड़ी की परफॉर्मेंस भी बेस्ट हो जाए। देखें, ये इतनी बड़ी चीज़ें हैं और ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि रोज़ मेंटेनेंस के अंदर नहीं ओपन होती। इनको ओपन करना भी बहुत बड़ी साइंस होती है और बहुत मेहनत वाला काम है। तो अगर ये ओपन हमने किया ही है तो इसको हम क्लीन करेंगे, बेस्ट से बेस्ट करके ही फिर गाड़ी के अंदर फिट करेंगे। तो फाइनली आप देख सकते हैं टर्बो चार्जर के बाद इसका जो पाइप वगैरह थे वो भी फिट हो चुके हैं, इसकी वायरिंग भी लग चुकी है, इनलेट पाइप जो था वो भी लग गया है और उसके साथ साथ हीट शील्ड्स, उसका कैट, सारी चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। गाड़ी हमारी ऑल डन हो चुकी है। अब गाड़ी को स्टार्ट करके बाकी की डिटेल आपको शेयर करते हैं कि गाड़ी की स्टार्टिंग में जो इंजन का साउंड है वो कैसा है। अब किसी किस्म की प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि हमने गाड़ी के अंदर टर्बो फिट किया है, बेशक आफ्टर मार्केट है, लेकिन हमने गाड़ी कस्टमर को ठीक डिलीवर करनी है, क्योंकि ये काम कस्टमर मार्केट से भी करवा सकते थे। डीलर पे आने का मकसद ये था कि गाड़ी सबसे पहले नंबर पे प्रॉपर डायग्नोस हो, डायग्नोस करने के बाद उसका अच्छे तरीके से काम किया जाए, क्योंकि ऐसी डायग्नोसिंग करनी ज़रूरी है, ना कि बिला वजह में पार्ट कोई और ख़राब हो, चेंज हम कुछ और करते रहें। इस तरह के काम हम डीलरशिप पे कोशिश करते हैं कि ना ही हों, क्योंकि कस्टमर की सेटिस्फेक्शन ज़रूरी होती है। तो गाड़ी को हमने स्टार्ट किया है, गाड़ी के अंदर किसी किस्म का कोई भी सिम्टम, कोई भी चेक इंजन साइन वगैरह नहीं है। गाड़ी हमारी ऑल गुड हो चुकी है, क्योंकि इस कंडीशन के अंदर चेक लाइट भी गाड़ी ऑन करती थी। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में पहले भी आपको बता दिया था, अंडर बूस्ट प्रॉब्लम का जो एरर था। गाड़ी हमारी फाइनल हो चुकी है। गाड़ी को फाइनल करने के बाद बर्न हुड करते हैं बंद। बंद करने के बाद गाड़ी को लेके चलते हैं टेस्ट ड्राइव के ऊपर, गाड़ी को भगा के नॉर्मल चला के कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। तो गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है। अब ये हल्की सी जो स्मोक आ रही है इसकी आपने टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि एग्जॉस्ट के साथ जितने भी ऑयल की हैंड वगैरह लगे हैं, हाथ वगैरह लगा है, ऑयल गिरा है, तो उसकी वजह से गाड़ी कर रही है। तो फाइनली सारा काम कंप्लीट करने के बाद गाड़ी को हम लेके टेस्ट ड्राइव के ऊपर आ चुके हैं। गाड़ी की परफॉर्मेंस बिल्कुल गुड है। गाड़ी के जो आरपीएम थे वो भी प्रॉपर फिट ऊपर मतलब वर्किंग कर रहे हैं और गाड़ी की स्पीड अप भी गाड़ी ठीक है, क्योंकि पहले जैसी गाड़ी को हम आरपीएम तेज़ करते थे भगाने के लिए तो गाड़ी जो थी वो भागती तो नहीं थी, लेकिन साथ ही चेक इंजन लाइट्स वगैरह भी ऑन कर देती थी। लेकिन अब गाड़ी बिल्कुल ओके है, गाड़ी की आरपीएम भी ठीक है, गाड़ी की परफॉर्मेंस भी ठीक है और गाड़ी हमारी बिल्कुल 10/10 ओके हो चुकी है। अब गाड़ी को लेके जाएंगे वापस वर्कशॉप जाके फिर कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। देखिए, अगर डीलर पे गाड़ी हमारे पास आई थी तो हमारा फ़र्ज़ बनता है गाड़ी को कंप्लीट करें, ओके करें, फिर कस्टमर को डिलीवर करें, ना कि ऐसे ही गाड़ी को इधर उधर हाथ मारें और कस्टमर को कहें ये नहीं हो सकती, आप कहीं और चेक करवा लें। तो मैं तो कोशिश करता होता हूँ 100% तरीके से कि गाड़ी को प्रॉपर चेक करूँ, फिर जो भी काम है कस्टमर को करवा के उनको गाड़ी बिल्कुल ओके कंडीशन में डिलीवर करूँ। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगती हैं चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि मज़ीद जो भी वीडियोस हम व्लॉग्स अपलोड करें वो टाइमली आपके पास आते रहें।
तो मज़ीद अगर कंटेंट आप देखना चाहते हैं, कोई भी चीज़ के बारे में पूछना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन के अंदर या मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर आप रब्ता कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब मस्ट करना है, क्योंकि बहुत सारे भाई अभी भी हमारे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया, ऐसे ही हमारी वीडियोस को वॉच कर रहे हैं, क्योंकि अच्छी बात नहीं है। अगर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो लाइक शेयर करेंगे तो मोटिवेशन मिलती है।